मेरी गाड़ी के एयरबैग की लाइट ऑन हो गई है, उसका क्या मसला हो सकता है? यहाँ पे इस बात का जो है वो बताना बड़ा ज़रूरी है कि गाड़ी के कोई रिपेयरिंग का काम तो नहीं हुआ। अगर गाड़ी की कोई रिपेयरिंग का काम नहीं हुआ तो हो सकता है सेंसर के अंदर जो है वो कार्बन हो, जिसकी वजह से ये मसला आ गया हो। नॉर्मली इस तरह से होता नहीं है। अगर आपकी गाड़ी जो है वो किसी एक्सीडेंट के बाद रिपेयर की गई है तो एयरबैग को जो है वो रिकैलिब्रेट करना ज़रूरी होता है। इसके अलावा इसके अंदर स्पायरल केबल, जब लोग इसको खोलते हैं स्पायरल केबल को, तो अक्सर इसकी जो होती है स्पायरल केबल उसको तोड़ देते हैं। जब स्पायरल केबल टूट जाती है तो फिर भी एयरबैग की जो लाइट है वो ऑन हो जाती है। लेकिन आपको इस मसले को चेक करवाने के लिए एक एक्सपर्ट जो इलेक्ट्रीशियन है उसकी ज़रूरत पड़ेगी। आप अपनी गाड़ी किसी इलेक्ट्रीशियन को चेक करवाएं। 033547777763 के ऊपर आप अपना कोई भी जो सवाल है वो कर सकते हैं।